आज हमारा टॉपिक है घर में कौन सा सोलर इन्वर्टर इस्तेमाल करना चाहिए, उसकी आउटपुट साइन वेव होनी चाहिए या स्क्वायर वेव होनी चाहिए। इन्वर्टर होता क्या है? जो इन्वर्टर होता है वो हमारे पास डीसी इलेक्ट्रिसिटी को, जो कि हमारे पास बैटरी से या फिर सोलर से आ रही होती है, उसे एसी इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करता है। एसी इलेक्ट्रिसिटी आगे साइन वेव में मिल सकती है या फिर स्क्वायर वेव में मिल सकती है। ये डिपेंड कर रही होती है इन्वर्टर की आउटपुट पे। इन्वर्टर आउटपुट हमें साइन वेव की शक्ल में दे रहा है या फिर स्क्वायर वेव की फॉर्म में दे रहा है। साइन वेव क्या होती है और स्क्वायर वेव क्या होती है? साइन वेव से चलने वाली चीज़ें ना ही तो हीटअप होती हैं और ना ही उनमें हमिंग पैदा होती है। इससे हमारा जो घर का लोड होता है वो स्मूथली चल रहा होता है। जो कि स्क्वायर वेव आउटपुट होती है, इसमें स्पीड जो होती है एप्लायंसेस की या तो एक्सपोनेंशियली इंक्रीज़ हो जाती है या फिर एक्सपोनेंशियली डिक्रीज़ हो जाती है। स्क्वायर वेव इन्वर्टर्स आउटपुट की वजह से हमारे पास जो अप्लायंसेस होती है वो हीटअप भी हो जाती हैं और हमिंग भी करते हैं। डीसी इलेक्ट्रिसिटी करंट हमारे पास साइन वेव फॉर्मेट में या फिर स्क्वायर वेव फॉर्मेट में आउटपुट दे सकता है। ये कंप्लीट व्यू है जिसमें हमारे पास इन्वर्टर्स जो होता है वो इलेक्ट्रिसिटी को एसी इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर रहा है। जो डीसी होती है वो या तो साइन वेव आउट फॉर्म में देगी या फिर स्क्वायर वेव आउट फॉर्म में हमारे पास आउटपुट देगी। अब ये डिपेंड कर रहा होता है कि हमने इन्वर्टर कौन सा इस्तेमाल किया है, साइन वेव इन्वर्टर आउटपुट वाला यूज़ किया है या फिर स्क्वायर वेव आउटपुट वाला इन्वर्टर यूज़ किया है। साइन वेव और स्क्वायर वेव के कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस होते हैं जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। अब जैसा कि हमें पता है कि जो इन्वर्टर होता है वो डीसी इलेक्ट्रिसिटी को एसी इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करता है। फिर आगे जो हमारे पास एसी इलेक्ट्रिसिटी होती है वो फर्दर दो हिस्सों में हम डिवाइड कर सकते हैं उसे, कि वो किस फॉर्म में हमें मिल रही है, साइन वेव की फॉर्म में मिल रही है या फिर स्क्वायर वेव की फॉर्म में मिल रही है। और हमारे पास जो फ़ैन होते हैं वो हमिंग क्यों कर रहे होते हैं? क्योंकि वो हमिंग इस वजह से करते हैं, जो हमारे पास आउटपुट आई है वो प्योर साइन वेव नहीं है बल्कि स्क्वायर वेव की फॉर्म में हमें मिल रही होती है। इस वजह से फ़ैन हमिंग कर रहे होते हैं। कंपैरिजन चार्ट में अगर हम साइन वेव इन्वर्टर्स को और स्क्वायर वेव इन्वर्टर्स को देखें तो सपोर्टेड एप्लायंसेस में ज़्यादातर हमारे पास साइन वेव इन्वर्टर्स में कंप्यूटर्स, ओवन्स, लैपटॉप्स, रेफ्रिजरेटर्स वगैरह आ जाते हैं और इनका जो सेफली लेवल होता है वो भी हाई होता है, मोर रिलायबल होते हैं। जबकि स्क्वायर वेव इन्वर्टर्स में ज़्यादातर ये सिर्फ मोटर्स के लिए ही यूज़ होते हैं और ये ज़्यादातर लेस रिलायबल होते हैं और अनसेफ होते हैं एज़ कम्पेयर टू साइन वेव इन्वर्टर्स। नॉइज़ इंटरफेरेंस के हिसाब से देखा जाए तो साइन वेव इन्वर्टर्स कम नॉइज़ प्रोड्यूस करते हैं और इनसे चलने वाला लोड हमिंग या नॉइज़ भी प्रोड्यूस नहीं कर रहा होता। जबकि स्क्वायर वेव में जो नॉइज़ होती है वो भी हाई होती है और जो लोड होता है, जो फ़ैन वगैरह होते हैं वो भी हमिंग प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। कॉस्ट प्राइस के लिहाज से साइन वेव इन्वर्टर्स थोड़े महंगे होते हैं एज़ कम्पेयर टू स्क्वायर वेव इन्वर्टर्स के। मज़ीद वीडियोज़ और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इब्राहिम इंजीनियरिंग फॉर सोलर सोल्यूशन। और कोई भी आपका क्वेश्चन हो, क्वेरीज़ हो तो हमसे लाजमी रब्ता करें। डिस्क्रिप्शन में हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह दिया गया है। अल्लाह हाफिज़।